सो टुडेज़ वीडियोज़ इज़ अबाउट कि अब हम EGR कूलर खोलेंगे और कार्बन डिपॉज़िट देखते हैं कितना है और उसके बाद उसे क्लीन करने का तरीका बताएंगे। उसके लिए क्या है कि आपको EGR के कूलर के 2 पोर्ट हैं, यहाँ पे 10 नंबर के 2 स्क्रूज़ हैं विद दिस काइंड ऑफ गैस्केट जो मैं पहले खोल चुका हूँ। इसको खोलते हैं, उसके बाद एक EGR पोर्ट पे EGR वाल्व पे एक बोल्ट 10 नंबर का यहाँ है, एक इसके पीछे वाली साइड है और कूलेंट लाइंस हैं, एक ये वाली है और एक इसके पीछे ये वाली है, ये खोलनी है। और उसके बाद आपको एक एलन की है और यहाँ पे इसकी इस साइड पे 2 10 नंबर के बोल्ट्स हैं। तो खोलते हैं, आपको दिखाते हैं। जस्ट लाइक दिस गैस्केट ऑन दिस साइड, यहाँ पे इन दोनों के बीच में भी जैसे मैंने ये बोल्ट खोल दिया है, इन दोनों के बीच में भी एक गैस्केट है। मेक श्योर वो गिरे ना। एंड रियली सॉरी अबाउट अ रॉन्ग इन्फॉर्मेशन। जो EGR के इधर वाले बोल्ट्स हैं वो 10 के नहीं, वो 12 के हैं। सो यू हैव टू अरेंज अ 12 mm सॉकेट आल्सो। एंड नाउ फॉर दिस साइड, दिस बोल्ट ओवर हियर यू विल नीड अ H6 बिट, हेक्स 6 बिट, ये उससे खुलेगा। अब जैसा कि हम देख सकते हैं कि हमारा पूरा EGR कूलर लूज़ हो गया है। सिर्फ एक चीज़ बची है उतारने वाली, वो है ये कूलेंट लाइंस 2। इसे उतारते हैं विद द हेल्प ऑफ अ प्लायर। उसके बाद आपको इसे आगे की तरफ सरका के निकालना है, क्योंकि आप देखेंगे कि जो आपकी कॉमन रेल है उसकी पाइप के ऊपर से जा रही है, पाइप ऊपर से जा रही है, तो आपको बहुत आराम से निकालना पड़ेगा और ये हमेशा आगे की तरफ उठ के निकलेगा, ऊपर की तरफ। तो मैं निकालता हूँ और फिर दिखाता हूँ आपको। पर एक चीज़ का ध्यान रखिए, एज द कूलेंट लाइन आर कनेक्टेड, तो जैसे आप निकालेंगे थोड़ा सा कूलेंट ड्रिप होगा। अब जैसे आप देख सकते हैं मैंने क्लैम्प्स पीछे कर दिए हैं दोनों के, और मैंने टेम्परेरीली अभी इसकी EGR की वैक्यूम पाइप निकाल दी क्योंकि रास्ते में आ रही थी, तो वापस कनेक्ट कर देंगे इसको। अब जैसे ही हम इसको पुल करेंगे तो आपको कूलेंट का बताया था मैंने कि कूलेंट लीक होने के चांसेस हैं, तो एक हाथ से नहीं हो रहा है, मैं करता हूँ फिर दिखाता हूँ। सो देयर इज़ अ कूलेंट ड्रिपेज। डोंट फॉरगेट टू टॉप अप द कूलेंट रिजर्वर आफ्टर फिनिशिंग अप दिस जॉब। थोड़ा सा कूलेंट आपको दोबारा डालना पड़ेगा टू फुलफिल द अमाउंट ऑफ कूलेंट द कार रिक्वायर। अब इसको बस बाहर निकालते हैं क्योंकि सारा कुछ खोल चुके हैं हम। इसको सीधा सीधा बाहर निकालना है। एंड इट इज़ आउट। आई रियली डोंट नो इफ यू कैन सी थ्रू द फेंस। लेट मी ट्राई। यस, नाउ वी कैन सी इट। ऑल्दो कार्बन डिपॉजिट बहुत ज़्यादा है इसके अंदर, मतलब आइडियल डीजल कार में इतना कार्बन डिपॉजिट होता ही है, बट द थिंग इज़ कि जो फिन्स हैं वो ब्लॉक नहीं है, तो EGR रन कर रहा है परफेक्टली। नाउ व्हाट वी गोना डू इज़ वी आर गोइंग टू क्लीन इट विद द हेल्प ऑफ सॉल्वेंट और काइंड ऑफ इफ पेट्रोल पॉसिबल और प्योर अल्कोहल। सो इन 2 चीज़ों से ही क्लीन करेंगे क्योंकि कार्बन डिपॉजिट डिज़ोल्व हो जाएगा जल्दी। और एक बार करते हैं, फिर आपको क्लीन करने के बाद जितना क्लीन हो सकता है फिर दिखाता हूँ। इफ़ यू आर गोइंग टू डू दिस जॉब ऑन योर ओन, दिस इज़ गोइंग टू बी द कंडीशन ऑफ योर हैंड्स, सो बिवेयर। अब जैसे हमने ये क्लीन कर लिया है तो मैं आपको इसके अंदर दोबारा दिखाता हूँ। एक्चुअली मेरे को शॉट बंद करना पड़ेगा, फ़ोन से फ्लैश लाइट ऑन करनी पड़ेगी। नाउ hopefully you can see this now. It's a little better than what it was. अब मैंने इसके अंदर पेट्रोल भरा, दोनों जो ओपनिंग्स हैं उसके ऊपर हाथ रखा और उसे शेक किया अच्छे से। 3 बार कर चुका हूँ और जितने वेंट्स क्लीन होने थे आई गेस हो चुके हैं। इससे ज़्यादा बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर तो होने से रहा। सो अब जैसे जैसे हमने इसे उतारा था हम इसे बिल्कुल वैसे वैसे लगाएंगे। अब इतना सारा काम हो गया, अभी बता देते हैं ये किया क्यों गया है।
अब मेन रीज़न इसके करने का ये है कि डीजल गाड़ियों के अंदर आइडल, जिस टाइम पे आप गाड़ी नॉर्मली खड़ी करके बैठे हैं उस टाइम पे आइडल रफ़ है, इरेटिक आइडल है, पिकअप प्रॉपर नहीं आ रही है कुछ लोगों के अकॉर्डिंगली, जैसे उन्हें पहले फ़ील होती थी अब फील नहीं हो रहा है, और फ्यूल इकॉनमी की प्रॉब्लम है, या फिर कभी कभी ऐसा भी होता है कि ईजीआर की वजह से ब्लैक स्मोक भी आता है। तो ये सारे इश्यूज़ हैं जो इससे रिज़ॉल्व हो सकते हैं, बट जो ब्लैक स्मोक वाला इशू है वो सिर्फ ईजीआर की वजह से नहीं होता, वो 2 या 3 रीज़न्स की वजह से आ सकता है। तो ईजीआर उसमें से एक रीज़न हो सकता है। सो कीप इन माइंड दैट। सो अब जैसे वापस लगाते हैं, सारा कुछ जैसे उतारा है उसके बाद दिखाते हैं आपको, सारा कुछ कंप्लीट करने का स्टार्ट करके दिखाएंगे। अभी इसको टाइट करने का सही तरीका क्या है, अभी मैंने पूरा टाइट करा नहीं है, 1-2 चीज़ें रहती हैं। द थिंग इसकी जो 3 बोल्ट्स हैं मेन ईजीआर कूलर बॉडी के, 1, 2 और 3, आप इसको लगा दें लेकिन टाइट ना करें। उसके बाद आप पीछे ईजीआर के जो 2 बोल्ट्स खोले थे हमने 10 नंबर के, आप पहले उन्हें टाइट कर लें, क्योंकि अगर एक बार ये सेट हो गया अपनी जगह पे तो थोड़ी बहुत क्लियरेंस भी नहीं बचेगी उसके लिए। सो नाउ ऑल द वर्क इज़ कम्प्लीट। ये दोनों बोल्ट्स लग गए हैं, पाइप वापस लग गई, उसका क्लैंप वापस लग गया, कूलेंट की पीछे वाली पाइप वापस लग गई, उसका क्लैंप वापस लग गया, ईजीआर की वैक्यूम लाइन डिस्कनेक्ट करी थी वो वापस लग गई, और ये तीनों बोल्ट्स कस दिए गए हैं, और ईजीआर बॉडी के 2 मेन बोल्ट्स कस दिए गए हैं। सो जस्ट चेक एवरीथिंग, क्रॉस चेक एवरीथिंग कि आपका कोई काम छूट ना गया हो। नाउ इट्स टाइम टू फायर इट अप। स्टार्ट करके देखते हैं कैसे चल रही है, स्टार्ट कैसे होगी, और स्टार्ट करने के बाद भी 2 मिनट आपको वेट करके देखना है कि कहीं लाइन्स से कूलेंट लीक ना हो रहा हो। स्टार्ट करते हैं फिर आपको दिखाते हैं। सो इट्स फायरिंग इन ऑल द राइट ऑर्डर्स, नो कूलेंट लीक, नॉट फ्रॉम हेयर नीदर फ्रॉम हेयर। तो बस 5 मिनट स्टार्ट करके सारा कुछ चेक करके, आपके पास कोई DTC कोड ना आ रहा हो क्लस्टर पे, चेक इंजन लाइट का, ये सारी चीज़ें करके बस हमारा काम यहाँ ख़त्म हो जाता है। So this is how we clean a EGR cooler on Tata Safari Dicor.